ये दिल्ली नहीं है भैया, यहाँ मटन ही पसंद करते हैं, बड़ा पाव नहीं। भैया ये मटन जो खा लेंगे ना एक बार 500 किलोमीटर क्या 1000 किलोमीटर दूर से भी आने का पसंद करेंगे। यहाँ के लोग जो है ना मटन का ही पसंद करते हैं, नाश्ता में भी मटन ही पसंद करते हैं। विजय भाई आज क्या बनाने वाले? ओनली फॉर बिहार का स्पेशल चीज जो है मटन करी। ये है मसाला, जीरा, मरीच, लहसुन आदि का प्रयोग नहीं होता है। तो विजय भाई इसमें और क्या सब डाल रखा है मसाला के बाद? मसाला के बाद प्याज डाल दिए इसमें। अपना बिहार में सरसों ही वाला मटन ठीक है। 20 किलो मटन में कितना केजी प्याज डालते हैं? 10 किलो लगेगा, 10 किलो है। सलाद छोटा एकदम पूरा गल गया।